कोलकाता बना जलथल। मूसलाधार बारिश ने मचाई तबाही, 5 की मौत, सड़कों पर बाढ़ जैसे हालात। कई इलाकों में पानी भर गया है। मेट्रो एवं रेल सेवाएं ठप पड़ी हैं। बिजली के करंट लगने से 5 लोगों की जान चली गई। मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है कि बंगाल की खाड़ी में बने निम्न दबाव के क्षेत्र के कारण आगामी दिनों में दक्षिण बंगाल में कई जिलों में और भारी बारिश हो सकती है। इस बीच यात्रियों और निवासियों से कहा गया है कि यात्रा शुरू करने से पहले मौसम अपडेट अवश्य देखें और जहां कहीं संभव हो बारिश से बचाव के इंतजाम करें।